Hello everyone, welcome to Mind Maps. In this video lecture, we will be discussing MOT. What is MOT? Molecular, orbital, theory. Okay, in this video lecture, we will be discussing LCAO. We'll know the full form afterwards. We'll discuss the molecular orbital theory or molecular orbital diagram of diatomic molecules like HF, HCl. We have H2, He2 and similar species. We will be discussing how bonds are formed and if a bond exists or not. And finally, we will be discussing a few topics on symmetry. So I hope you understand everything very clearly, because I will take it as slow as possible, because this is a very important topic and let us not get confused in any understanding part, right? So aaj ke lecture mein MOT padhne wale hain, molecular orbital theory, aur LCAO padhenge. Agar aapne naam suna hai to linear combination of atomic orbitals. कुछ डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ेंगे, जैसे H2, He2 कभी सुना है, एग्जिस्ट नहीं करता है, पर क्यों नहीं करता है ये भी हमें MOT बताएगा. और सिमेट्रीज के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से हम सिमेट्रीज का यूज़ करते हैं, सिमेट्रीज और एनर्जीज. ओके, तो चलो नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं. सबसे पहले पोस्टुलेट्स देख लिया जाए, ठीक है. पोस्टुलेट्स में क्या है, सबसे पहला पोस्टुलेट क्या है, व्हाट इज़ द फर्स्ट पोस्टुलेट ऑफ MOT. Atomic orbitals mix to form new molecular orbitals. Okay, atomic orbitals mix to form new molecular orbitals. They come closer. How does that happen? They come close, interact and result in mixing. Okay, so suppose we have two molecular orbitals. They approach each other, they interact and form a new molecular orbital. Okay, these are atomic orbitals. I hope I'm very clear. Next, MOs have similar energies and symmetries. So molecular orbitals have the same energy and the symmetry. The next postulate is molecular orbitals lose their identity. That we can consider like a memory loss. They don't know what they are. For example, if an atomic orbital, say for example, is something like this. There are two balls, but just imagine they are atomic orbitals. And when they form a molecular orbital, this is completely different. ठीक है? I don't know who I am, molecular orbital will say. So, what happens? Molecular orbitals, they belong to all atoms or nuclei. For example, we have 2-3 atoms in a molecule. So, the molecular orbitals will belong to all the atoms or nuclei. The next point is, so this is done, point number 4 is done. The next point is, atom has one center, molecular orbitals have many centers. Okay, atomic orbitals belong to a particular atom. Okay, there is one center. We have one center, but molecular orbitals, they are polycentric. As many atoms there are in molecular orbitals, there will be that many centers. The next postulate is atomic orbitals combine in similar numbers to form equal number of molecular orbitals. So when we have two atomic orbitals combining with two atomic orbitals, we have got four molecular orbitals, and this can be further distinguished as MO and ABMO. BMO and ABMO, they are bonding molecular orbital and antibonding molecular orbital. Next point is, the energy of ABMO is greater than that of BMO. This seventh point we will be discussing in the later slides. So we'll just skip this for now. Each MO can be described by psi. What is psi? Psi is a symbol like this. You can see in the picture, this is psi. We express a molecular orbital. This is described by a psi. This is a wave function. Okay, wave function.
The next point is the filling of electron follow of Aufbau principle, Hund's rule and Pauli's exclusion principle. So as we fill electrons in 1s, 2s orbitals, similarly we can fill electrons in all these molecular orbitals according to energy difference. So one which has lower energy will be filled first, and the one which has higher energy will be filled afterwards. So the last point is electron density is given by psi squared. When we take psi and we square this, we get probability of finding an electron. Okay, I hope I'm very clear. So these were 10 postulates. So we are done with the first part of this lecture. तो ये कुछ 10 पोस्टुलेट्स थे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के. थोड़ी सी हम इंग्लिश ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, आप आई होप आपको कंफर्टेबल फील हो रहा है, लेकिन फिर भी अगर कुछ समझ ना आए तो हम फिर से बोल सकते हैं, ठीक है, हिंदी में भी बोला जा सकता है. बट क्या है ना, अब साइंस पढ़ रहे हैं तो थोड़ा तो आपको इंग्लिश से कंफर्टेबल धीरे धीरे हो जाते हैं, लेकिन होना पड़ेगा. ऐसे कुछ ज़रूरी नहीं है कि मतलब किसी भी लैंग्वेज में आप पढ़ सकते हो, लेकिन हमें कमांड होनी चाहिए सब्जेक्ट, क्योंकि फाइनली तो आप बुक से पढ़ोगे, बुक में इंग्लिश में लिखा होगा फिर तो. हम समझने की कोशिश करें, केमिस्ट्री तो चेंज नहीं हो जाएगी, चाहे अंग्रेज़ी में पढ़ा जाए चाहे इंग्लिश में पढ़ा जाए, तो जो भी कॉन्सेप्ट रहेगा वो तो सेम ही रहेगा. तो हम कोशिश करेंगे कि हम इंग्लिश और हिंदी दोनों यूज़ करें, ठीक है. तो ये हमने कुछ पोस्टुलेट्स डिस्कस कर लिए कि एटॉमिक ऑर्बिटल्स मिक्स करके नए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाते हैं. कैसे बनाते हैं, जब वो पास आते हैं आपस में इंटरेक्ट करते हैं और एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाते हैं. जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होते हैं उनकी कैसी होती है, सिमिलर सिमेट्री और एनर्जी होती है. उसके बाद वो अपने आइडेंटिटी लूज कर जाते हैं, ठीक है. मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाने के बाद एटॉमिक ऑर्बिटल जैसे थे वैसे नहीं रहते हैं, वो अलग बन जाते हैं. फिर जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है दे बिलोंग टू ऑल एटम और न्यूक्लियाई, ठीक है. एटम का क्या होता है, एक सेंटर होता है, और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के बहुत सारे सेंटर्स होते हैं, ठीक है. और अगर दो मॉलिक्यूलर एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाए तो एक तो बन नहीं सकता, एक तो नहीं बन सकता, मिनिमम दो तो चाहिए ना, क्योंकि दो एटमिक ऑर्बिटल मिलके दो चार बनाते हैं, ठीक है. दो एटॉमिक ऑर्बिटल जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर एक एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइंस विद एक और एटॉमिक ऑर्बिटल मिलके दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाते हैं, मतलब क्या, जितने भी एटॉमिक ऑर्बिटल आपके पास है उनको आपको ऐड कर देना है तो आपको उतने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन जाएंगे. और ये जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है दो तरह के होते हैं, एक होता है ए बी एम ओ और एक होता है बी एम ओ. अब देखो एनर्जी क्या होती है, ए बी एम ओ की ज़्यादा होती है बी एम ओ से. और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को हम डिस्क्राइब कर सकते हैं साई से. साई क्या होता है, एक वेव फंक्शन होता है, इक्वेशन होती है वेव की जिसके हम डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है. इलेक्ट्रॉन कोई इंडिविजुअल आइडेंटिटी तो है नहीं, है ना. इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के टर्म में बोला जाता है ना, कोई पार्टिकल है नहीं इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन क्या है, एक वेव है, ठीक है, वेव नेचर डिस्क्राइब किया जाता है. तो उसी तरह से साई क्या होता है, एक वेव फंक्शन होता है, और इसी से हम फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डिस्क्राइब करते हैं. अब जैसे कि हम 1s2, 2s2 इस तरह से इलेक्ट्रॉन्स जब भरते थे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, वैसे ही वही वाले जो रूल्स होते हैं वो यहाँ पे भी लागू होते हैं. और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैसे बताते हैं, साई स्क्वायर से. यहाँ पे कितनी होती है, 90% प्रोबेबिलिटी होती है इलेक्ट्रॉन को फाइंड करने की. चलो नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं. अब नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, मुझे तो बहुत पसंद है. इसे कहते हैं, दिस इज कॉल्ड लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स. ओके, चलो देखते हैं. लीनियर माने, ठीक है, लीनियर क्या होता है, लीनियर, लीनियर वर्ड से अगर जैसे मान लीजिए आप अगर इस वर्ड को अगर ध्यान में रखें तो लीनियर से क्या, एक तो हमें समझ में आता है कि यहाँ पे लाइन लिखा हुआ है, ठीक है, लीनियर. तो इस तरह से वर्ड्स को हम सीख सकते हैं, वी कैन लर्न द मीनिंग ऑफ वर्ड्स, लीनियर कॉम्बिनेशन. ओके, ऑन द सेम एक्सिस ऑर्बिटल्स कंबाइंड ऑन द सेम एक्सिस टू फॉर्म मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स. ओके, सो लेट्स सी व्हाट दिस इज.
वी विल टेक अ एग्जाम्पल डायरेक्टली, ठीक है, इसके पोस्टुलेट्स पढ़ने की वजह हम एक सीधा एक एग्जाम्पल लेते हैं. सबसे सिंपलेस्ट जो मॉलिक्यूल होता है वो एच टू मॉलिक्यूल होता है. चलो एच टू मॉलिक्यूल हम बनाते हैं, कैसे बनाएंगे? देखो जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी है दैट इज कम्प्लीटली बेस्ड ऑन एल सी ए ओ, ठीक है. और भी बहुत सारी अप्रोचेस होते हैं पर हम ये एल सी ए ओ पहले पढ़ते हैं. तो दो हाइड्रोजन आइटम कंसिडर कर लो, एक को ए बोल दो एक को बी बोल दो, ठीक है, इतना हो गया. फिर उसके बाद अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो क्या होगा, 1s, 1s1 होता है, तो 1s1a लिख दिया मैंने और 1s1b लिख दिया, ठीक है. द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस ऑफ एटम ए एंड बी आर 1s a1 एंड 1s b1. सिमिलरली द वेव फंक्शन करस्पॉन्डिंग टू 1s a1 एंड 1s b1 विल बी psi 1 sa and psi 1 sb. okay, so these are the two wave function. What we'll do, we'll combine these. Okay, when you combine these psi 1 sa and psi 1 sb, what will happen? A new molecular orbital will be formed. Okay, because psi 1 sa and psi 1 sb represent nothing but the wave function of atomic orbitals. Ab now we don't know the individual contribution नहीं पता, ठीक है. वी डोंट नो द इंडिविजुअल, वॉट डज दैट मीन? सपोज टू यू एंड योर फ्रेंड आर डूइंग सम वर्क, ओके, एंड यू वर्क फॉर मे बी 3 hours एंड योर फ्रेंड वर्क्स फॉर से 2 hours ओनली. सो हु वर्कड मोर? ओके, यू वर्कड मोर. सो सिमिलरली वी कैन कैलकुलेट द कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडिविजुअल एटमिक orbitals in the molecular orbital formation. Okay, this is an assumption to solve an equation, right? Because we don't know what they are contributing. I hope that's clear. So we introduce 2 constants instead of simply adding. Do not add, okay, simply. अब आप देख सकते हो linear combination. This is a linear combination. You can see there is no power. Okay, psi 1 sa and psi 1 sb have no power. We have introduced two constants, c1 and c2, right? Let's just solve this equation. So when we solve this equation using some mathematical procedure that we will not discuss right in this lecture, we get the values of c1 and c2 as 1. There are 2 solutions, okay? This is a differential equation and we have 2 solutions for this. One is C1 is equal to C2 is equal to 1 and C1 equals minus C2 equals 1. Okay, that means 1 is the negative value and 1 is positive value. So when we place this in equation, okay, what do we get? A will be Psi 1 SA plus Psi 1 SB and B will be Psi 1 SA minus Psi 1 sb. okay, so what does this equation indicate? अब मैथ्स तो कर ली लेकिन अब इस इक्वेशन का मतलब क्या है ये समझना बहुत ज़रूरी है. अब हमारे पास अगर 2 waves हैं, हम छोटे पे बचपन में पढ़ते थे, वी यूज टू स्टडी वेन वी वर इन स्कूल, कंस्ट्रक्टिव एंड डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, राइट? वेन 2 waves आर इन सेम फेज, सी द क्रेस्ट, यहाँ पे जो क्रेस्ट है वो क्रेस्ट के ऊपर, ठीक है, यहाँ पे ट्रो है वो ट्रो, ठीक है, क्रेस्ट और ट्रो ऐसे पढ़ते थे ना, ऐसे वेव बनाते हैं फिर उसके बाद उसका क्रेस्ट और ट्रो होता है, तो क्रेस्ट ऑन क्रेस्ट, ट्रो ऑन ट्रो, ठीक है. व्हेन दीज 2 waves कंबाइन व्हाट विल हैपन? देयर विल बी अ कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. व्हाट विल हैपन? सी एम्पलीट्यूड इज इंक्रीज्ड, ओके, दिस इज कंस्ट्रक्टिव. व्हाट विल हैपन व्हेन द फेज इज डिफरेंस? फेज इज डिफरेंट, ओके. जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप, साई 1 sb को हम cos 180 sb लिख सकते हैं, इस तरह से लिखा जा सकता है, राइट? तो cos 180 कितना होता है? -1. तो यू गेट डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. कैसे? यहाँ पे जो इसका क्रेस्ट है, दिस मैचेस द ट्रो ऑफ द सेकेंड वन, राइट? I hope I'm audible. Is there any sound coming on? Because there are many dogs in the background. You know, they don't let. It's very difficult
to record videos these days. Why? Because during the day there is construction work and अब रात में रिकॉर्ड कर रहे हैं अब डॉग्स, तो बहुत परेशानी हो जाती है कई बार. अब चलो फिर भी अगर मैं पढ़ा सकती हूँ तो मैं ज़रूर पढ़ाने की कोशिश करूँगी. चलो आगे देखते हैं. ठीक है, ज़्यादा आवाज़ आ रही है. तब तक आप ये देखो ये कैसे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. सेकेंड जो पार्ट है हमारा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, इसका क्रेस्ट और इसका ट्रॉ, ठीक है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में. ठीक है, इन दोनों के फेज डिफरेंस जो है 180 डिग्री है, डिफरेंट फेज में. तो ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ही फ्लैट सी वेव आ जाती है. ठीक है, कुछ नहीं पता चलता. अगर आपको पता हो कि आपके जो हेडफोन्स होते हैं, आपको अगर ऐसे पता हो जो आप हेडफोन्स ऐसे पहनते हो, ठीक है, ये कैसे काम करते हैं, इतने महंगे होते हैं, ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस पे काम करते हैं, राइट. तो एक अच्छा फैक्ट आपको जानने के लिए मिला है ना, कि जो बाहर से साउंड्स होती है वो क्या करता है, उसी के ऑपोजिट वेव प्रोड्यूस करता है, और ये बाहर की जो नॉइज़ है ये कैंसिल हो जाती है, और आप अपना म्यूज़िक या फिर कुछ भी आवाज़ आराम से सुन सकते हो. ठीक है, तो ये होगी कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव के बाद. तो ऐसे हो जाता है +1 -1 इज इक्वल टू 0, इस तरीके कुछ हमारे पास कंडीशन आ जाती है. तो चलो ये तो होगी एकदम सिंपल टर्म्स में. दिस इज वी आर टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ वेरी सिंपल लैंग्वेज. सो लेट अस नाउ सी अ फ्यू डायग्राम्स. ओके, सो अब आपको पता है हमने वेव साई क्या बताता है, वेव फंक्शन. ओके, वेव फंक्शन. नाउ अब साई हमारे किसी काम का है नहीं, ठीक है, नो यूज़. वी नीड साई स्क्वायर. साई स्क्वायर से मिलती है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी. वी गेट द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बाय यूजिंग साई स्क्वायर्ड, राइट. सो व्हाट वील डू, वील स्क्वायर द टू इक्वेशंस ए एंड बी. सो व्हाट वील गेट, ए स्क्वायर इज इक्वल टू सी वन साई वन एस ए प्लस सी टू साई वन एस बी. सिमिलरली बी स्क्वायर विल बी सी वन साई वन एस ए माइनस सी टू साई वन एस बी होल स्क्वायर. तो जब आप इक्वेशन ओपन करोगे तो आपको ये मिलेगा, ठीक है, आपको नीचे वाली इक्वेशंस मिलेगी जब आप स्क्वायर करोगे. अब इन दोनों इक्वेशन में बस एक ही एक हमने फॉर्मूला यूज़ किया, ए प्लस बी होल स्क्वायर और ए माइनस बी होल स्क्वायर, ठीक है, सिंपल सा. और यहाँ पे ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के हमारे पास इक्वेशंस है, यहाँ पे बस एक प्लस और माइनस का डिफरेंस. अब देखो ये जो ए स्क्वायर की वैल्यू होगी दैट इज़ डेफिनेटली बिगर देन बी स्क्वायर, बड़ी है, ठीक है. तो क्या हो जाएगा, तो इससे हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी, लेकिन हमें इससे पता क्या चलेगा कि ए स्क्वायर में ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन फाइंड करने की बी से, ठीक है. तो यहाँ पे क्या हो गया, मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है. ये कैसा दिखाई देता है, जैसे हमारे पास वन एस ऑर्बिटल है, ठीक है, वन एस, ये ऐसे कंबाइन कर रहे हैं, वन एस प्लस वन एस क्या बनाता है, सिग्मा, ठीक है, सिग्मा बॉन्ड बनाता है. तो सिग्मा वन एस, ये देखो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैसे स्प्रेड हो रही है, ठीक है, बड़ा हो गया लोब. अब देखो नीचे, देखो ये है नीचे ग्राफ वेव फंक्शन का, ये कुछ इस तरह से होता है, ठीक है. नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे साई व साई एच ए और साई एच बी का, इस तरह से आप ग्राफ बनता है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का. बीच में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है, राइट इन द सेंटर. सेंटर में क्या होती है, वन एस की सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है, और इसी तरह से एच बी. ओके, अभी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का ग्राफ नहीं है, ये क्या है, साई है, सिर्फ साई. ओके, सिर्फ साई का ग्राफ है, साई स्क्वायर का ग्राफ नहीं है. साई स्क्वायर होगा तब हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पता चलेगी. ये बस एक वेव फंक्शन है जो इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करता है. अब साई जब वन एस बना तो इस तरह से साई का कुछ इस तरह से बनता है ग्राफ, आप देख सकते हो यहाँ पे अगर दिख रहा है. और उसी के नीचे आप देख सकते हो कि अगर हम इसको स्क्वायर करते हैं, ठीक है, इसी को हम स्क्वायर करें, अगर साई स्क्वायर पता लगाएं तो क्या होगा, बढ़ जाएगा एम्पलीट्यूड. ये जो देखो यहाँ पे ये जो एच ए की जो लाइन थी इसकी हाइट थी, ठीक है, इस पॉइंट की, ये ए पॉइंट की, ठीक है, ये ए डैश बन के क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है. जब हम किसी भी चीज़ का स्क्वायर करते हैं, टू का स्क्वायर कर दो तो क्या हो जाता है, फोर बन, बढ़ जाती है वैल्यू, बढ़ जाती है. और वैसे ये जो डिप है ये भी बढ़ जाता है. और ये क्या है, बी डैश, ये वाला पॉइंट क्या है, बी. तो ऐसे कंपेयर कर सकते हैं,
तो ये हमारा साइज करोगे, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी किसकी, दिस इज साइज स्क्वायर, दिस इज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑफ मॉलिकुलर ऑर्बिटल. नेक्स्ट, सिमिलरली वी हैव द केस ऑफ बी स्क्वायर, बट हियर वी हैव द मिनिमम प्रोबेबिलिटी, राइट, देर इज मिनिमम प्रोबेबिलिटी. वॉट विल हैपन, दिस इज एच ए इन द पॉजिटिव वाई डायरेक्शन एंड एच बी इन द नेगेटिव वाई डायरेक्शन. वेन वी कंबाइन दीज टू वी गेट समथिंग लाइक दिस, एंड वेन वी स्क्वायर यू कैन सी द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बिकम्स पॉजिटिव एंड दिस पॉइंट राइट हेयर इज द नोड. ओके, वेन वेन यू स्क्वायर अ नेगेटिव नंबर यू गेट अ पॉजिटिव नंबर. सो द वेव ऑफ साई स्क्वायरियन इज इन द पॉजिटिव डायरेक्शन, दैट इज इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट कंपेयर टू दिस. सो कन्फ्यूज नहीं होने, डोंट बी कन्फ्यूज, दिस इज वेरी सिंपल. नेक्स्ट, अब यही जो हमने लास्ट में हमने कैसे हम तब से हम एल सी ए ओ पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्या बनाने के लिए, एच टू मॉलिक्यूल. तो जब वन एस ऑर्बिटल कंस्ट्रक्टिवली सेम फेज में होंगे, ओवरलैप करेंगे, तो ये बनेगा सिग्मा एच एच, और अगर ऑपोजिट फेज में होंगे, ठीक है, ये इस तरह से वेव होती है ना, ऐसे जाती है वेव, कोई भी वेव, ठीक है, तो यहाँ पे ये फर्स्ट लोब और सेकंड लोब के बीच में कितना फेज डिफरेंस होता है ना 180 डिग्री का, तो इसी तरह से दिस इज दीज टू आर इन सेम फेज. एंड द वन गिवन बिलो इज इन ऑपोजिट फेज. What is formed? Psi orbital or sigma orbital of H2 and sigma star orbital of HH minus. अब हमने A क्या हमारा बना था, अब आ गया define करने वाली बात आ गई है ना. Now we can define what we can define, ABMO and BMO. What is ABMO? Antibonding molecular orbital. It is represented by sigma star and the first one is BMO. MO. Okay. I hope I'm clear. There is a nodal plane in between here in the sigma star. This is higher in energy and the above one is lower in energy. Right. So you can go back to the postulate slide and you can go through those points again and a lot of things will be very clear. So this is the part where we end the energy part. So this lecture is going to be a little long, but finally we are here to draw the molecular orbital diagram for H2. So what is the first thing that you will do? The first step one will be to write the electronic configuration. HA has 1s1 and this has 1s1. Okay, you can write A also as a subscript if you wish. Otherwise it's not required because two hydrogen atoms are identical. Just to differentiate for the sake of theory, we write like this. So, we have a molecule, we'll draw two lines. Okay. On the left hand side, on the extreme left hand side, we have HA. On the extreme right hand side, we have HB. These have 1-1 electron each. Okay. They have 1-1 electron each. So, these are one atomic orbital is 1s and second orbital is, so one atomic orbital plus one atomic orbital gives two molecular orbitals. Two molecular orbitals may be, one is BMO and the other one is ABMO. So we'll draw two molecular orbitals. We know 1s and 1s combine to form sigma and sigma star. Okay. And we draw the diagram in this way. Okay, when you draw something on the higher side, it means that it is increasing in energy.
So this is BMO and this is ABMO. Now number of electrons. Number of electrons kitne? How many electrons are there? One from each hydrogen, that is two. So we have two electrons and we can pair them. Okay? Why? Because BMO and ABMO are dissimilar in energy. So we have to fill the bonding molecular orbital first. And after it is filled, we'll go to ABMO. Now we can calculate the bond order. What is bond order? Bond order is the number of bonds that we can calculate by looking at the molecular orbital diagram. So the formula is half number of electrons in BMO. This is the number of electrons in BMO and number of electrons in ABMO. So looking at the diagram, the number of electrons in BMO is 2 and the number of electrons in ABMO is 0. So we can calculate the bond order as 1. So how is the H2 molecule? This is hydrogen, hydrogen. There is one bond. So molecular orbital can explain the formation of bond in any molecule, right? Let us now look at another molecule, right? So this is, we are creating He2, right? Have you heard about He2? कभी सोचा है कि He2 क्यों नहीं होता है? H2 है, उसमें एक एक इलेक्ट्रॉन है, हीलियम है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन, हीलियम हैज टू इलेक्ट्रॉन्स, व्हाई कांट टू हीलियम एटम्स कंबाइन? सो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी गिव्स अस द सॉल्यूशन एज टू व्हाई, राइट? वन हैज टू इलेक्ट्रॉन्स एंड हीलियम हैज, वन हैज टू इलेक्ट्रॉन्स, सो व्हाट विल डू? वन एस टू, राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, then count the number of atomic orbitals, then calculate the number of molecular orbitals formed. Here again we have two atomic orbitals, so two molecular orbitals will be formed. One is psi and psi star. You can write sigma also, and we put the electrons here. Number of electrons are 4, so we fill the electrons, 2 in bonding and 2 in antibonding. When we calculate the bond order, we get 0. What does that mean? He2 does not exist. That means two helium atoms don't have a bond. This structure does not exist. Okay, similarly, you have to calculate for Be2 molecule and tell me if it exists or not. You have to comment down below. Next, we are discussing the overlap of orbitals. In the postulates, we saw that atomic orbitals have similar energy and same symmetry. Okay, they might have same energy also, but the energy difference should not be very large. If they want to overlap, their energy should be comparable. Comparable honi chahiye. Ab dekho S. S की कैसी सिमेट्री है? स्फेरिकल, आप देख रहे हो, स्फेरिकल गोल है एकदम. ये दोनों कंबाइन करके क्या बनाते हैं? सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं. वैसे एक S और P दोनों मिलके कैसे बना सकते हैं? सिग्मा बॉन्ड. अब आप सोच रहे होगे कि इनकी सिमेट्री कैसे, ये एक तो डम्बल होता है और एक स्फेरिकल होता है, वन इज स्फेरिकल एंड वन इज डम्बल, हाउ कैन दे कंबाइन? आप क्या बोल रहे हो, ठीक है, कैसे कंबाइन कर सकते हैं? लेकिन वो भी हम देखेंगे कि कैसे कंबाइन करते हैं. हम सिमेट्री ऐसे देख के नहीं बताते हैं, ठीक है? सिमेट्री के लिए क्राइटेरिया कुछ और ही होता है, ठीक है? ये आपको लग रहा होगा कि सेम नहीं है, लेकिन ये सेम है. वैसे ही पीजेड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है. देर इज नो प्रॉब्लम इन पीजेड कैन हेड ऑन ओवरलैप एंड फॉर्म सिग्मा ऑर्बिटल्स. यू कैन सी दैट ऑल दीज बॉन्ड फॉर्मेशंस टेक प्लेस एट द सेम एक्सिस. Now see, let us denote symmetry notations. Okay, we are only seeing the very introductory part, so we don't realize how important this is, but this is very, very important. Okay, you won't find this easily in books,
But this is a very important part. Because when you consider the coordination compounds और भी कंपाउंड्स के बारे में पढ़ते हैं तो ये पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं. बहुत कंफ्यूजन होती है क्या क्या ऐसे सबस्क्रिप्ट्स लिखी होती है तो हमें कुछ समझ में नहीं आता. GU 1 2 3 4 तो ये सब समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अब देखिए जैसे हमने पढ़ा था 1s 1s कंबाइन किया. देखो पॉजिटिव सेम सेम फेज में कंबाइन किया तो ये बना हमारा थोड़ा सा बड़ा होगा सॉरी. तो हमने इसको डोनेट क्या किया है σG1s. ठीक है अब σ1s तो हमें समझ में आ गया लेकिन ये जी क्या है. वॉट इज जी. ठीक है जी इज अ सिमिट्री नोटेशन. इट इज जी फॉर जिरेड जिरेड और यू फॉर अनजिरेड. जर्मन वर्ड है ठीक है जो भी आप प्रोनाउंस करना चाहो वॉट एवर यू वॉन्ट टू प्रोनाउंस आई डोंट नो. सो इफ यू स्टैंड इन द सेंटर ठीक है इफ यू स्टैंड इन द सेंटर एंड यू गो इन एनी डायरेक्शन ठीक है बट दैट शुड बी जस्ट ऑपोजिट. कहीं भी डायरेक्शन में जाओ तो आपको क्या दिखेगा बस पर्पल दिखेगा. ठीक है ये कलर इसलिए किया है. आई हैव कलर्ड दिस बिकॉज सो दैट यू कैन जस्ट विजुअलाइज हाउ दिस वर्क्स. सो व्हेन यू गो अपवर्ड्स यू सी पर्पल. व्हेन यू गो डाउनवर्ड्स यू सी पर्पल. ठीक है सो दिस इज अ ज़ेरेड सिमेट्री मीन दैट मीन्स सिमेट्रिकल. ओके सो यू वी डोनेट दिस मॉलिकुलर ऑर्बिटल एज ज़ेरेड जी. ओके द नेक्स्ट वन इज व्हेन देर इज अ कॉम्बिनेशन आउट ऑफ फेज एज शोन बाय द पर्पल एंड द ग्रीन. व्हेन वी कंबाइन दीज वी गेट दिस काइंड ऑफ मॉलिकुलर ऑर्बिटल. व्हेन यू गो राइट देर इज पर्पल लोब पर्पल कलर्ड ऑर्बिटल. ओके दिस इज जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. ओके एंड व्हेन यू गो राइट यू गेट द ग्रीन और ब्लू काइंड ऑफ थिंग इन द नेगेटिव. सो यू हैव टू रियलाइज ओके वी आर नॉट गेटिंग द सेम कलर राइट. दिस इज जस्ट अ वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग. डोंट राइट दिस इन द एग्जाम. ओके सिमिलर एनवायरमेंट दिस इज इन दीज आर टू आर इन ऑपोजिट फेसेस. नाउ नेक्स्ट when we combine pi you have to draw this yourself. when we combine the pi orbital we have the pi molecular orbital. when you go up there is purple. when you go down there is blue or green. so this is pi u. this is donated as pi u. u means asymmetrical unzeroed. okay similarly in case of pi star g. see it is not important that the molecular orbitals whether they are bonding or antibonding need to be g or u based on their phase only. we have to see the symmetry how they combine. so pi star just look at this case. okay when you have the pi star molecular orbital it looks like this. it has two nodal planes. so when you go diagonally in the upward direction okay you have the purple lobe and when you go exact opposite you have the purple lobe again. similarly if we consider the next lobe we have a similar kind of situation. so this is g okay and next we have sigma g pz pz orbital. okay when you go here this side on the right left and the right hand side right on the right hand side and the left hand side you encounter similar environments. okay you can clearly see there is symmetry here. so this is given as g. now we'll discuss the mixing of orbital. we have already been discussing a few cases how orbitals mix. so let us see there are only two criterions for orbitals so that they can mix. so the orbitals must have same energy and symmetry. okay consider this green orbital and the pink one pink or purple one. these cannot intermix. let me just donate 1 2 3 4 and 5.
कैन वन एंड टू मिक्स? नो. वाई? बिकॉज वन इज लोअर इन एनर्जी, ओके, एंड टू इज हायर इन एनर्जी. नेक्स्ट वी शैल कंसिडर फोर एंड फाइव. कैन फोर एंड फाइव इंटरमिक्स? नो. वाई? बिकॉज दे आर सेम इन एनर्जी. ठीक है, दे आर सेम इन एनर्जी, बट दे डोंट मैच इन सिमेट्री, राइट? सी द एक्सटेंट ऑफ ओवरलैप. ओके, दिस ओवरलैप कैन नॉट टेक प्लेस, दिस इज नॉट अ लीनियर कॉम्बिनेशन. दिस इज द एक्सिस ऑफ पी एक्स, से फॉर एग्जाम्पल, एंड दिस इज द एक्सिस ऑफ एस. सी दे आर 90 degrees अपार्ट, डायरेक्शन इज डिफरेंट, देयर एनर्जी इज सेम, बट दे डोंट मैच इन सिमेट्री, सो दे कैन नॉट ओवरलैप, राइट? दे हैव, दे आर ओरिएंटेड इन डिफरेंट डायरेक्शंस. सो लेट अस कंसिडर टू एंड थ्री. कैन टू एंड थ्री मैच? सी, जस्ट हैव अ लुक. कैन दे मैच? येस, दे हैव द सेम, टू एंड थ्री हैव सेम एनर्जी एंड दे आर ऑन द सेम एक्सिस, सो दे कैन ओवरलैप. सो टू एंड थ्री कैन ओवरलैप टू फॉर्म सिग्मा एंड सिग्मा स्टार, एंड एस प्लस पी एक्स डू नॉट गिव एनी ओवरलैप. Now we are coming to the end of this lecture. This has been already been very long. I hope you are not bored, because you know, जब लंबे लंबे लेक्चर होते हैं तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है. तो आप ब्रेक ले सकते हो अगर चाहो तो, नहीं तो हम कंटिन्यू करते हैं. एच एफ एच सी एल देखते हैं, मॉलिक्यूल कैसे बनाया जाए. ठीक है, तो पहले तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायरेक्ट आपको मैं दिखाती हूँ कि ऐसे होता है. अब डोंट सी दिस एंड बी स्कैर्ड, बिकॉज इट जस्ट लुक्स स्कैरी, इट इज नॉट वेरी स्कैरी. सो द स्टेप वन इन दिस, वॉट इज द स्टेप वन? ओके, लेट इज जस्ट गो टू अनदर स्लाइड एंड वी विल ट्राई टू ड्रॉ दिस. ओके, सो वी हैव द एच एफ मॉलिक्यूल. वॉट इज द फर्स्ट स्टेप? वील ड्रॉ टू लाइन्स. ओके, हेयर वी हैव हाइड्रोजन, हेयर वी हैव फ्लोरिन. वील राइट द इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन. वन एस वन, वन एस वन, टू एस वन, एस टू, टू एस टू एंड टू पी थ्री, राइट? सो स्टेप वन इज डन. नाउ आई नीड टू प्लेस द ऑर्बिटल्स ऑफ वन एस एंड वन एस, टू एस एंड 2p3 of fluorine. Okay, these atoms are not same. Fluorine is electronegative. Okay, it has a high value of electronegativity, high charge, high nuclear charge. So it is near to the nucleus. Okay, so we can write 1s, 2s, and here we have the three orbitals of p, px, py, pz. 1s, 2s, we'll just put the electrons. Okay, I hope that's clear. Now 1s orbitals, these will lie above these. Okay, it has one electron. Now how many atomic orbitals are there? You can just see. Now to combine these, do 1s plus 1s of fluorine combine. See, this is 1s and this is 1s of fluorine. They do not combine. Combine nahi kar sakte. Why? Because of energy gap. Now see 2s orbital, okay? It is a bit comparable. ओके, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, बट इट कैन कंबाइन. दिस विल बी अ लिटिल लोअर्ड इन एनर्जी,
and this will be a little higher in energy, but they will form a molecular orbital. This will remain as it is, 1s, and there will be a corresponding sigma star molecular orbital. This is ABMO and this is BMO, right? Are we okay? But this does not take place also. This overlap does not take place also. So let us just go back and just see how the molecular orbital diagram is. Here, they have shown that we start with 2s. Okay, we don't start with 1s. Why? For this very reason, I made you draw this molecular orbital diagram to clear any confusion over here. Okay? That's why I drew this. This is an inner orbital. 1s is inner orbital. It is perfectly shielded, it is near the nucleus, and it does not participate. Only the outer shells participate in bonding, right? So instead of 1s, we'll have 2s here, and 2s cannot combine with 1s of hydrogen. So no molecular orbital will be formed. Now, as you can see, this diagram, we combine p z orbital and s orbital. Similar case will happen in case of HCl or HF. So we have the combination of 1s of hydrogen and 2p. This is 2pz. 2pz of fluorine, and these will combine to form 3 sigma. You can donate it anything. कुछ भी आप donate कर सकते हो. यहाँ पे 1s और 2pz की similar energy है, और जो 2s है, 2s orbital है, ये देखिए, this does not form a molecular orbital. See the energy gap. See this energy gap. The 2 sigma orbital is non-bonding because the hydrogen 1s and fluorine 2s orbitals are too far apart in energy to interact. So 2 sigma will become non-bonding. Okay, I hope I'm clear. So this will be lower energy, one will be higher energy. This is ABMO and this is BMO. Now, the orbitals that were formed, okay, how many orbitals combined? One of hydrogen plus one of fluorine. We get two molecular orbitals. One is ABMO and one is BMO. The rest of the orbitals remain as it is and are non-bonding. Why they are non-bonding? Because see, this is 2px and 2py. These orbitals are almost comparable in energy. Comparable in energy, but they don't match in symmetry. Okay? In molecular orbital diagrams, you will mostly see that the pz orbital is the bonding orbital, and it is often shown like this. And perpendicular to this, we have the px and py orbitals. So they don't match in symmetry. They don't overlap with the 1s of hydrogen. Right? So this was a little bit tricky, but there are many other molecular orbital diagrams and it can get as complex as possible. So I think this is all. So this was wrong. Again, don't just listen and accept everything. We are trying to learn from our mistakes. Okay? तो ऐसे नहीं होता है, ठीक है? और एग्जाम में ऐसे सब करके आते हैं. कुछ और चीजें अगर हम
समझना चाहे तो जो HF मॉलिक्यूल है, ये रहा HF मॉलिक्यूल। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी और भी बहुत कुछ हमें बताता है, और भी है ना, और क्या क्या हमें बता सकता है, कुछ अगर आपको अंदाज़ा लगे। तो आप थोड़ा सोचो, HF मॉलिक्यूल होता है, उसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, फ्लोरीन के पास रहते हैं, राइट, ठीक है, बॉन्ड लेंथ पे भी कुछ असर पड़ता है ना। फ्लोरीन कैसा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कहाँ रहते हैं, फ्लोरीन मॉलिक्यूल के पास रहते हैं, दे स्टे विद फ्लोरीन। ओके, अब वी कैन डू वन मोर थिंग, वी कैन कैलकुलेट द बॉन्ड ऑर्डर, ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर निकाल सकते हैं। बॉन्ड ऑर्डर मीन्स नंबर इन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल माइनस ABMO, तो क्या हो जाएगा, हाफ 2 - 0 इज इक्वल टू 1। तो HF के बीच में कैसा बॉन्ड होता है, एक बॉन्ड होता है, देर इज वन बॉन्ड बिटवीन H एंड F, सी दिस, दीज आर टू इलेक्ट्रॉन्स एंड वी हियर यू हैव 0, सो 2 - 0। व्हेन वी कैलकुलेट द बॉन्ड ऑर्डर वी डू नॉट काउंट द नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर्स, वी डू नॉट काउंट द नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पेयर्स, सो वी कैन राइट द इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन, दिस इज K shell, K shell इज 1s, एज वी डिस्कस्ड 1s डज नॉट पार्टिसिपेट, दिस इज द इनर K shell, सिग्मा, ओके, और वी कैन राइट 2σ फ्रॉम द ऑर्बिटल डायग्राम, 2σ नॉन बॉन्डिंग 2, ओके, देन 3σ बॉन्डिंग 2, देन वी हैव πx नॉन बॉन्डिंग 2 एंड πy नॉन बॉन्डिंग 2, सो दिस इज द इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन, लेट मी राइट इट इफ देर इज सम स्पेस, ओके, K 2σ नॉन बॉन्डिंग 2, 3σ बॉन्डिंग 2, πx नॉन बॉन्डिंग 2 एंड πy नॉन बॉन्डिंग 2, देन वी हैव 4σ0, ओके, इफ यू डोंट राइट दैट, दैट इज ऑल्सो एक्सेप्टेबल। सो दिस वॉज मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम फॉर HF। इफ यू वॉन्ट टू फाइंड द सेम फॉर CL, वॉट वी विल डू, वील जस्ट रिप्लेस 2/3, ओके, एवरीथिंग इज ऑलमोस्ट सेम, हियर वी हैव द 1s2, 2s2, दीज शेल्स विल बी इनर शेल्स एंड वोंट पार्टिसिपेट, ओनली द थर्ड शेल n इज इक्वल टू 3 विल पार्टिसिपेट। सो फॉर क्लोरीन वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू जस्ट रिप्लेस 2/3 एंड देयर यू गो द मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम फॉर HCl। सो यू कैन जस्ट क्विकली ड्रॉ दिस, कॉपी द स्लाइड एंड वी आर डन फॉर दिस लेक्चर। थैंक यू।